हेलो दोस्तों, मेरे पास है ड्रोन स्क्रू है। चलो इसको आरसी कार में लगाता है। आरसी कार नहीं है इसलिए मोटर के यूज़ करेंगे। मोटर में लगाने के लिए एक पेन और स्क्रू चाहिए। ठीक है, पहले टायर के अंदर एक होल कर लेंगे, बड़ा होल करेंगे और दूसरी से छोटा होल करेंगे। ठीक है, चलो पहले इसको भी होल कर लेते हैं। तो आप क्या करेंगे, पेन को अंदर लगा के स्क्रू की मदद से उसको अच्छे से टाइट कर दें। तो देख सकते हो, उसके बाद पेन को काट के देख सकते हो फाइनली रेडी हो गया। चलो इसको चला के चलाने के लिए 3.7 वोल्ट की बैटरी का यूज़ करूँगा। ठीक है, तो ऐसे ही मज़ेदार वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।